भाई पूरा सेंस देखो, पूरा कॉपी पेस्ट, गोटे भी सीन छाड़ी ना रे भाई, गोटे भी सीन छोड़ाई पूरा कॉपी पेस्ट, नो स्क्रिप्टिंग, नो फोडिंग, नो छोडिंग, बस आनो कॉपी पेस्ट माने मैटर क्लॉज। बॉस रोल है पर ए बुढ़ी सो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो सांग माने चलो तो लेट न करी स्टार्ट कर दिया आज हमर वीडियो। तो सांग माने किछि दिन पूर्व हमर सब्यसाची भाईंगर गोटे फिल्म रो ट्रेलर रिलीज हेतला जोटा कि अभिमान आ सुनिया मिलुची गाडी फिल्म ता बहुत सुपर हिट होबार अछि आ सबुठो खास बात एटा कि हमर फिल्म ता गारे कोटो कॉपी हेनी। तो चलंतु हम चैनल रो जबा काच पका दवा से फिल्म ऊपर। ओके आपको क्या हुआ? वो बहुत खराटे ले रही है, सो नहीं पा रही हूँ। I want to sit here. ओ हाँ आइए ना, बैठिए यहाँ पे, आइए। Excuse me? Actually से बुढ़ी मौसी एते जोरे घुंगुड़ी मरछंदी जे मु सोई पारुनी। If you don't mind, can I sit here? Please. Thank you so much. भाई ये फिल्म रो दो तीनटा सीन देखि सारा तापर मैं फिल्म रो नाटा भी कहबी। पुराना माने तो मैं लेट जाऊं प्लीज। अरे इसमें प्लीज की क्या बात है, आप लेट जाइए ना, लेट जाइए मैडम। एक्सक्यूज मी, आपण टिके सी सीट रे बस परिबे? मु एठी सोइबा को चाहूँ छी। श्योर। अरे भाई टिक्की हेले लाज शरम करो हैं, मैंने लोक पैसा खर्च कर पैसा गचर पड़ू तुम कॉपी फिल्म देखा भाई पूरा सेंस देखो, पूरा कॉपी पेस्ट, गोटे भी सीन छाड़ी ना रे भाई, गोटे भी सीन छोड़ाई पूरा कॉपी पेस्ट, नो स्क्रिप्टिंग, नो फोडिंग, नो छोडिंग, बस आनो कॉपी पेस्ट माने मैटर क्लॉज। देखो भाई बहुत दिन पूर्व फिल्म टा साउथ रे रिलीज हो सारी आ एटा हिंदी रे भी डबेड हो सारी, जे देखिनो जाओ देखो गीता गोविंदम फिल्म ना होची गीता गोविंदम, जे देखिना जाइकी जल्दी देखो। आउ गोटे कथा भाई आजिकल जो भी फिल्म देखिबो आछी ओडिया रे जो फिल्म सबू कॉपी। अरे भाई तुम कोन स्क्रिप्टिंग माने स्टोरी लाइन मिलुनी आउ हां बस यार आनी कॉपी पेस्ट आनी पूरा थई दउछ भाई, नि आउछन थई दउछ आ किछि नाही, किछि चेंज भी करियाउ नाही भाई, टिके कष्ट करो हैं, खाली कहबो ना हम ओडिया फिल्म चालूनी भाई, जत्ते भी आछी मजे थरा आसला गोटे दमन सेटा टिके भलो लागिला, जहां भी जति की अछि कि मु देखिली हां एटा टिके कॉपी हेइनी, गोटे किछि नुवा स्टोरी रियल स्टोरी ऊपर बेस्ड अछि तो सेटा सेमिति फिल्म कोले चालिबो, आनो ना थई दे आना थई दियो बस मैटर क्लोज। अरे भाई टिके तो मेहनत करो हैं, खाली को फिल्म चालूनी लोक कोन बोका चोदा सब हैं, तुम फिल्म देखिए जाओ कॉपी फिल्म। आ गोटे कथा ला एठी समस्त दोष दियंती कि भाई एक्टर दोष, एक्टर को समस्त सोदंती भाई एटा एक्टर भाई एमती। अरे भाई एक्चुअली एक्टर काम होउची से माने जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर जे भी अछंती से माने जो हिसाब रे तांको चलेबे माने चली आंकर काम होउची खाली एक्ट करबा हला, आउ ता माने नु कि एठी एक्टर मानकर जम्मा भी भूल नहीं, एक्चुअली एक्टर माने टिके भूल रहउची टिके केमिति कहलो भाई एमाने स्टोरी लाइन देखिबे, फर्स्ट स्टोरी लाइन देखिला पर जानिले जे कॉपी माने एठी मना कर देबे हमर भाई हमर फिल्म करिवार ही नहीं, आ से के प्रोड्यूसर को बाड़ू बांडू बनेबे फिल्म। भगवान भाई एठी टोटल ऊपर गांडी बस्तानी जोटी देखियो ओडिसा रे सब माने जोटी देखियो टोटल ऊपर गांडी बस्तानी चली जेखनी बुझिलो, टोटल ऊपर एठी गांडी बस्तानी आ छडा किछि नो बुझिला। आ पूरा दि तीनटा वीडियो आउरी बनेछि पूरा कॉपी माने फिल्म देखियो पूरा कॉपी पेस्ट, जे देखनी डिस्क्रिप्शन रे लिंक पके दोछि जाई डिस्क्रिप्शन देखो। तो सांग माने आजि पई एते की पुणी देखाबी आपण मन सहित गोटे नेक्स्ट वीडियो रे। सो बाय बाय।